بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما اياك نعبد واياك نستعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد يا عليم علمني يا عليم علمني يا عليم علمني تو باقاعدہ سبق شروع کرنے سے پہلے ایک بات یاد رکھیں کہ انسان جب محنت کرتا ہے اور صبر کرتا ہے تب اسے پھل ملتا ہے انسان جب محنت کرتا ہے اور ساتھ میں صبر کرتا ہے تو اللہ رب العزت اسے اس کا پھل عطا فرما دیتے ہیں ہمارے ہاں معاشرے میں انسان یا تو محنت کرتا ہے صبر نہیں کرتا جس کی وجہ سے اسے پھل نہیں ملتا نتیجہ حاصل نہیں ہوتا یا صبر کرتا ہے لیکن محنت نہیں کرتا جس کی وجہ سے پریشانی پیش آتی ہے سورہ یوسف کا آپ سب نے مطالعہ کیا ہوگا حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں کیا ہے آپ چھوٹے تھے والدین سے پہلے جدا کیا گیا ایک غم پھر اس کے بعد آپ کو کنویں میں ڈالا گیا آپ کو بیچا گیا پھر آپ کو جیل میں ڈالا گیا لیکن آپ صبر کرتے رہے صبر کرتے رہے صبر کرتے رہے پھر آخر میں اللہ رب العزت نے نتیجہ ظاہر فرما دیا بادشاہ بن گئے جن افراد نے آپ کے ساتھ ظلم کیا تھا ان کی صورتحال بھی سامنے آ گئی الزام لگے تھے وہ الزام بھی ختم ہو گئے ہر چیز اس لیے اپنی زندگی میں یہ معمول بنا لیں کہ محنت کریں اور ساتھ میں صبر کریں ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ زمین میں بیج ڈالتے ہیں اور یہ تصور کرتے ہیں کہ کھل جو ہے اس پہ پھل بھی ہو درخت بھی ہو ادھر دو رکعت نفل ادا کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ میں آسمان کی طرف دیکھتے ہیں کہ ابھی فرشتہ نازل ہو رہے ہیں یا نہیں مجھ پہ ایسا ممکن نہیں ہے ٹھیک ہے تو زندگی میں انسان پہ مشکلات پیش آتی ہے طرح طرح کے مصائب آتے ہیں ناموافق حالات آتے ہیں تو اس پر پھر شریعت نے حکم دیا ہے کہ صبر کریں اور صبر کا جو مفہوم ہے بڑے مفاہیم لوگوں نے بیان کیے ایک اہم مفہوم اس کا یہ ہے کہ اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا اپنے نفس کو کنٹرول کرے خوشی کی حالت ہے تب بھی اپنے نفس کو کنٹرول کرے خوشی کی حالت میں کوئی ایسا فیصلہ نہ کرے جس کی وجہ سے بعد میں پچھتانا پڑے غم کی حالت ہے اپنے آپ کو کنٹرول کرے کہ غم کی حالت میں کوئی ایسا فیصلہ نہ کر بیٹھے کہ کل کو پچھتانا پڑے تو یہ سبق جو ہے آپ لوگوں نے یاد کر رکھنا ہے یہ زندگی سے متعلق ہے ٹھیک ہے تو کل ہم نے باعتبار تعداد اور باعتبار جنس کے اسم کی اقسام پڑھے تھے آج ہم نے باعتبار اعراب کے پڑھنے ہیں آج ہم نے باعتبار اعراب اسم کی اقسام پڑھنی ہیں تو اعراب کے اعتبار سے اسم کی دو قسمیں ہیں معرب اور مبنی اعراب کے اعتبار سے اسم کی دو قسمیں ہیں معرب اور مبنی مطلب اعراب سے کیا مراد کہ آخری حرف کی حرکت تبدیل ہوتی ہے یا نہیں آخری حرف کی حرکت جو ہے اس کے تبدیل ہونے یا تبدیل نہ ہونے کے اعتبار سے اسم کی دو قسمیں بنتی ہے معرب اور مبنی تو معرب کو متمکن بھی کہتے ہیں اسم متمکن اور مبنی مبنی کا دوسرا نام غیر متمکن اسم غیر متمکن ٹھیک ہے معرب کو متمکن یعنی اسم متمکن بھی کہتے ہیں اور مبنی کو اسم غیر متمکن بھی کہتے ہیں مبنی کے بارے میں انشاءاللہ کل گفتگو کریں گے معرب کے بارے میں آج گفتگو کر لیتے ہیں تو معرب کی تعریف پہلے سمجھ لیں کہ معرب وہ اسم ہے جو مبنی الاصل کے مشابہ نہ ہو جو مبنی الاصل کے مشابہ نہ ہو اور ترکیب میں واقع ہو
तरकीब से मुराद किसी जुमले में वाके हो, जुमले के साथ मिला हुआ हो, ठीक है। तरकीब से मुराद किसी जुमले में मौजूद हो, अकेला ना हो। तो मुअरब की तारीफ में दो चीजें आ गई, एक तो ये कि वो इसम जो मबनी उल असल के मुशाबे ना हो, नंबर दो जो तरकीब में वाके हो, ठीक है। अब मबनी उल असल क्या चीज है? मबनी उल असल तीन चीजें हैं। नंबर एक हुरूफ, नंबर एक क्या है? हुरूफ। नंबर दो फेल माजी, नंबर तीन फेल अमर। ये तीन मबनी उल असल है, तो जो भी मबनी उल असल के मुशाबे होगा वो भी मबनी कहलाएगा। तो मौरव की तारीफ इसी वजह से की गई कि वो इसम जो मबनी उल असल के मुशाबे ना हो और तरकीब में वाके हो। जैसे अल्लाह रब्बुना मुहम्मदुन नबीयुना जा ज़ैदुन। अब मौरव का हुक्म क्या है? ये मौरव की तारीफ थी, अब मौरव का हुक्म भी समझ लें। मबनी उल असल के बारे में भी आपको बता दिया कि वो इसम मौरव के बारे में कि वो इसम जो मबनी उल असल के मुशाबे ना हो और तरकीब में वाके हो। मौरव की तारीफ में दो चीजें हैं, मबनी उल असल के मुशाबे ना हो, नंबर दो तरकीब में वाके हो। मबनी उल असल के बारे में बताया कि तीन चीजें मबनी उल असल है, नंबर एक तमाम हुरूफ, नंबर दो फेल माजी और नंबर तीन फेल अमर। अब मौरब का हुक्म क्या है? तो मौरब का हुक्म ये है कि इसका आखिर जो है आमिल के तब्दील होने से तब्दील हो जाता है। इसका आखिर आमिल के तब्दील होने से तब्दील हो जाता है। मौरब का हुक्म क्या है कि आमिल के तब्दील होने से इसका आखिर तब्दील हो जाता है, यानी कभी इसके आखिर में रफा होगी, कभी इसके आखिर में रफा यानी पेश, कभी इसके आखिर में नसब यानी फतहा या जबर, कभी इसके आखिर में जर यानी जेर यानी कसरा। जैसे वल्लाहु अलीमुन, वल्लाहु, अब यहाँ पे लफ्ज अल्लाह पे पेश है वल्लाहु अलीमुन। इसी तरह इत्तकुल्लाहा, इत्तकुल्लाहा मस्तफातुम, हदीस आपने सुनी है इत्तकुल्लाहा, यहाँ पे भी लफ्ज अल्लाह है लेकिन यहाँ पे लफ्ज अल्लाह के ऊपर जबर है। इसी तरह तल्लाही व तल्लाही लअकीदन असनामकुम बादा अन तुवल्लु मुदबिरीन, कुरान मजीद की आयत है व तल्लाही। अब यहाँ पे लफ्ज अल्लाह मौजूद है, इसके नीचे जेर है, तो इससे मालूम हुआ कि लफ्ज अल्लाह क्या है? मुअरब है, क्योंकि इसके शेरों में जो आमिल आता है उसकी वजह से इस हर्फ का जो आखिर है वो तब्दील हो रहा है, कभी उसके ऊपर पेश है, कभी जबर है, कभी जेर है। तो मौरब का हुक्म ये हुआ कि मौरब का जो आखिर है आमिल के तब्दील होने से तब्दील हो जाता है। मबनी की तारीफ क्या है? इल्मुन्नहु में आपने वो शेर भी पढ़ा होगा और आप में से अक्सर को याद भी होगा, मौरब आबाशत की गर्दत बार बार, मबनी आबाशत की मानत बरकरार। ये मौरब वो है जो तब्दील होता रहे, जिसकी हालत तब्दील होती रहे, और मबनी वो है जो हमेशा एक ही हालत में बरकरार हो। तरकीब के बारे में पूछा गया, तरकीब से मुराद ये कि जुमले में वाके हो। अब मसलन लफ्ज अल्लाह अकेला हो तब ये मुअरब नहीं है, अल्लाह जो है या कोई भी इसम जो है अकेला है, जैद है, मोहम्मद है, अहमद है, जाहिद है, अब ये बिल्कुल अकेला है। अल्लाह कोई और चीज इसके साथ शामिल नहीं है, जाहिद तरकीब में वाके नहीं, इस वजह से ये मुअरब नहीं है, बल्कि
जुमला पूरा हो जैसे अल्लाह रब्बुना, अब ये तरकीब में वाक़े है। ज़ैदुन हाफिज़ुन तरकीब में वाक़े है ज़ैद। अहमदुन ज़हबा ये तरकीब में वाक़े है। तरकीब से मुराद क्या हुआ कि जुमले में वो लफ्ज़ मौजूद हो, ठीक है। अब मबनी से क्या मुराद है, वो इसम है जो मबनी उल असल के मुशाबे हो और उसका आखिर जो है आमिल के बदलने से तब्दील ना हो, इसका आखिर आमिल के बदलने से तब्दील ना हो, ठीक है। मबनी के बारे में इंशाल्लाह मजीद तफसील पढ़ेंगे। तो अब यहाँ पे ये पूरा सबक पढ़ने के बाद हमें ये बात भी मालूम हो गई कि आमिल की वजह से मुअरब का जो आखिर तब्दील होता है उसको एराब कहते हैं, एराब, ठीक है। अब एराब के बारे में भी समझे, एराब के बारे में समझे कि एराब लफ्जी भी होता है और हरकती भी होता है। एराब की दो किस्में हैं, एराब लफ्जी और एराब हरकती। हरकत से हरकती, ठीक है। एराब कभी हरकत में होगा, जैसे जबर जीर पेश को एराब हरकती कहते हैं और एराब लफ्जी अलिफ वाव और या को कहा जाता है। अलिफ वाव और या को एराब हरफी कहा जाता है, यानी हरूफ इल्लत जो है जिनका मजमुआ वाई है, ठीक है। कभी वाव की सूरत में एराब होगा, कभी अलिफ की सूरत में, कभी या की सूरत में। यहां तक बात समझ आ गई सबको? मबनी के बारे में इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। अब मौरब के बारे में थोड़ा सा आगे तफसील से मजीद पढ़ेंगे। ये चंद इस्तिलाहात है, इनको जरा याद करना है। यहाँ पे कुछ इस्तिलाहात जो आगे हम सबक पढ़ेंगे उसमें हमारे काम आएंगे। सबसे पहले सहीह, नहव की इस्तिलाह में सही किसे कहते हैं? सहीह, सौद हा या हा, नहव की एक सर्फ की इस्तिलाह है कि जिसके फा ऐन लाम कलमे के मुकाबले में हरफ इल्लत ना हो, दो हरफ एक जिन्स के ना हो, हमजा ना हो, तो उसे सही कहते हैं। ये सर्फ की इस्तिलाह है। एक नहव की इस्तिलाह है कि जिसके आखिर में हरफ इल्लत ना हो, सही किसे कहते हैं? जिसके आखिर में हरफ इल्लत ना हो, जैसे रजुल मुमिन जैद। अब जैद, अब ये जितने भी अल्फाज आखिर में हरफ इल्लत नहीं है तो ये नहव की इस्तिलाह में क्या है? सही है। इसी तरह एक लफ्ज है इसमें मकसूर और एक है इसमें मनकूस। तो इसमें मकसूर जिसके आखिर में अलिफ मकसूरा हो, इसमें मकसूर जिसके आखिर में क्या हो? अलिफ मकसूरा हो, जैसे आसा, कूबा, ठीक है। इसमें मनकूस जिसके आखिर में या साकिन माकबल कसरा हो, इसमें मनकूस से क्या मुराद? इसके आखिर में या साकिन माकबल कसरा हो, माकबल जीर हो, जैसे काजी, या साकिन आखिर में और उससे पहले क्या है? जीर है, तो इसको इसमें मनकूस कहते हैं। इसी तरह इसमें ममदूद है एक, इसमें ममदूद वो इसम जिसके आखिर में अलिफ ममदूदा हो, जैसे हमरा, इसी तरह एक आखिरी अहम बात, जारी मजरा सही या कायम मकाम सही, यानी मुकम्मल सही तो नहीं है लेकिन सही के कायम मकाम है या जारी मजरा सही है। जारी मजरा या कायम मकाम सही से मुराद क्या है? जिसके आखिर में हरफ इल्लत माकबल साकिन हो,
के आखिर में क्या हो, हर्फ इल्लत हो, लेकिन उससे पहले लफ्ज क्या हो, साकिन हो, जैसे दलवन, क्या लफ्ज है, दलवन, ठीक है, दलवन। इसी तरह ज़बयुन, दलवन आखिर में देखिए वाव हर्फ इल्लत है, ज़बयुन के आखिर में या हर्फ इल्लत है, उससे पहले क्या है, साकिन है, तो इसको जारी मजरा से ही कहेंगे या इसको कायम मुकाम सही कहेंगे। ये चंद इस्तिलाहात जो आपने याद रखनी है जहन में, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गए होंगे। जारी मजरा सही, जारी मजरा सहीह या कायम मकाम सहीह, इससे मुराद वो इसम मुअरब जिसके आखिर में हर्फ इल्लत हो, वो इसम मुअरब जिसके आखिर में हर्फ इल्लत हो लेकिन उससे पहले सुकून हो, जज़म हो, जैसे दलवन, दलवन आखिर में वाव है और उससे पहले लाम साकिन है, वाव हर्फ इल्लत है। इसी तरह ज़बयुन आखिर में या है, हर्फ इल्लत है और उससे पहले लाम साकिन, बा साकिन है, तो इसको क्या कहते हैं, कायम मुकाम सही या इसको जारी मजरा सही कहते हैं। इसी तरह इसमें मनकूस से मुराद ये मनकूस नाकिस से है, मनकूस क्या है, नाकिस से, जैसा कि सर्फ में आपने पढ़ती हो जिसके आखिर में हर्फ इल्लत तो उसको नाकिस कहते हैं, तो उसी से इसमें मनकूस है कि आखिर में या साकिन हो और उससे पहले कसरा हो, जैसे काजी, या साकिन उससे पहले कसरा। और इसमें मकसूर का माना मैंने बताया कि जिसके आखिर में अलिफ मकसूरा हो, और इसमें ममदूदा का बता दिया कि जिसके आखिर में अलिफ ममदूदा हो, जैसे हमरा, ठीक है। तो ये इस्तिलाहात हैं, आपने इनको याद रखना है, अभी इन ये हमारे सामने आएंगे इंशाल्लाह। आज का सबक बहुत अहम भी है, आज का सबक क्या है, बहुत अहम है। तो इसमें मौरब पर एराब की सूरतें, ये जो है ये बहुत अहम चीज है। तो ये सबक बड़ा अहम है अभी जो हम शुरू करने वाले हैं। इसमें मौरब पर एराब की सूरतें, वो इस्तिलाहात वो तो याद रखने हैं आपने, वो यहाँ पे इसको समझने में काम आएंगे, ठीक है। तो एराब की कुल 9 सूरतें हैं, एराब की कुल कितनी सूरतें हैं, 9 सूरतें हैं, ठीक है। एराब की कुल 9 सूरतें हैं, और इनकी किस्में जो है, जिन अस्मा पे ये एराब की 9 सूरतें आएंगी, वो तकरीबन 16 किस्में बनती हैं, 16 किस्में बनती हैं, और सूरतें जो है 9 हैं। पहली सूरत जो है नंबर 1, हालत रफ़ में ज़म्मा, हालत नसब में फतहा, और हालत जर में कसरा। इसको ज़रा याद रखना है ये इस्तिलाह, हालत रफ़ में ज़म्मा, हालत नसब में फतहा, हालत जर में कसरा। ये जिन तालिबात ने नहव नहीं पढ़ी, पहली मरतबा पढ़ रही है, उनके लिए ज़रा ये मुश्किल है। जब हम बेतबार अमल वाला सबक पढ़ेंगे वहाँ फिर इसकी मैं मज़ीद वजाहत करूँगा कि रफ़ की क्या सूरत होती है, नसब की हालत क्या है, जर की क्या हालत है। बस अभी इतना याद रखें कि जब आमिल, इससे पहले जो आमिल होता है, जो अमल करने वाला होता है, वो ऐसा आमिल हो जो रफ़ दे दे, ज़म्मा दे दे, तो उस हालत को हालत रफ़ कहते हैं। तो हालत रफ़ में ज़म्मा, हालत नसब में फतहा, यानी जब रफ़ की हालत होगी, रफ़ देने वाला आमिल होगा, तो इस इसम पे पेश आएगा, ज़म्मा पेश को कहते हैं। इसी तरह
अगर नसब देने वाला, जबर देने वाला आमिल होगा तो इस हालत को हालत नसब कहते हैं। वो हालत नसब में फतहा यानी नसब देने वाला जो आमिल होगा तो उसके ऊपर जबर होगा, और हालत तेजर में कसरा, ठीक है, यानी जर जेर देने वाला आमिल तो इस हालत को हालत जर कहते हैं, कसरा होगा। तो ये जो सूरत है, ये एराब जो है, ये किन चीजों का है? तीन अस्मा का एराब है। नंबर एक, इसमें मुफरद मुनसरिफ सहीह, इसमें मुफरद मुनसरिफ सहीह, तीन शराइत है। मुफरद हो तो इससे मालूम हुआ तस्निया जमा ना हो। मुफरद से क्या मालूम हुआ? कि तस्निया जमा ना हो। मुनसरिफ हो, गैर मुनसरिफ ना हो। मुनसरिफ के बारे में कल पढ़ेंगे इंशाल्लाह। मुनसरिफ हो, गैर मुनसरिफ ना हो। नंबर तीन, सही हो। नंबर तीन क्या हो? सही हो। तीन शराइत पाई गई, इसमें मुफरद मुनसरिफ सहीह। मुफरद वाहिद को कहते हैं मुनसरिफ, जिसमें असबाब मना असरफ में से कोई सबब ना पाया जाए। सहीह, जिसके आखिर में हर्फ इल्लत ना हो, जिसके आखिर में हर्फ इल्लत ना हो, तो इसको क्या कहते हैं? इसमें मुफरद मुनसरिफ सहीह। जैसे लफ्ज़ अल्लाह देख लेते हैं, आप वैसे नहव में पढ़ते रहे होंगे जैद, तो हम जैद की बजाय हम क्या कर लेंगे? लफ्ज़ अल्लाह ले लेते हैं, कुरान मजीद से मिसालें ले लेते हैं। जैसे लफ्ज़ अल्लाह, अब देखिए ये मुफरद है, पहली शर्त पाई जा रही, मुफरद पहली शर्त क्या है? मुफरद। लफ्ज़ अल्लाह क्या है? मुफरद है। दूसरी शर्त मुनसरिफ, गैर मुनसरिफ नहीं है। तीसरी शर्त सही है, यहाँ पे लफ्ज़ अल्लाह के ऊपर हर्फ इल्लत मौजूद नहीं है आखिर में। अब हालत रफ़, रफ़ई हालत, यहाँ पे मिसाल आनी चाहिए, ये मैं लिख लेता हूँ, वल्लाहु अलीमुन, वल्लाहु अलीमुन, क्या मिसाल है? वल्लाहु अलीमुन। अब लफ्ज वल्लाहु इसके ऊपर, लफ्ज अल्लाह के ऊपर पेश है, क्योंकि ये रफा की हालत है, ये मुब्तदा बन रहा है, मुब्तदा के बारे में इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे, तो ये हालत रफी है। और हालत नस्बी देखें, इत्तकुल्लाहा, इत्तकुल्लाहा, ठीक है, हालत नस्बी क्या है? इत्तकुल्लाहा, कि तुम अल्लाह से डरो। अब यहाँ पे देखें, लफ्ज अल्लाह के ऊपर जबर है, लफ्ज अल्लाह के ऊपर जबर है, लफ्ज अल्लाह के ऊपर क्या है? जबर है। हालत जरी देखें, तल्लाही, हालत जरी क्या है? तल्लाही। अब ये ता जो है हरूफ जारा में से है, तो इस हालत को हालत जर कहेंगे। लफ्ज अल्लाह के ऊपर क्या है? जेर है। तो हालत रफा में जम्मा, हालत नसब में फतहा, हालत जर में कसरा, ये एराब किन अस्मा का है? पहला इसम जो है इसमें मुफरत मुनसरिफ सही है, ये मिसालें हमने पढ़ ली, ये इसमें मुफरत मुनसरिफ की मिसालें आ गई। अब दूसरा जो है, दूसरा इसम जिसका ये एराब होगा, वो इसमें मुफरत कायम मकाम सही, इसमें मुफरत कायम मकाम सही या जारी मजरा सही, इसको इसमें मुफरत कायम मकाम सही कहें या जारी मजरा सही कहें। जैसे दल वन, मिसाल क्या दी? दल वन या वबयुन, कायम मकाम सही के बारे में मैंने बताया आपको कि वो इसम जिसके आखिर में हर्फ इल्लत हो और उससे पहले सुकून हो। अब देखिए, दल वन है, वबयुन है, आखिर में हर्फ इल्लत है, आखिर में क्या है? हर्फ इल्लत है, आखिर में क्या? हर्फ इल्लत, और उससे पहले सुकून है, तो ये क्या हो गया?
जारी मजरा सही, कायम मकाम सही, तो इसका भी एराब हालत रफा में क्या होगा? जम्मा के साथ होगा, जैसे जा अनी दल, जैसा कि मिसाल वहां पे आपने पढ़ी होगी सर्फ में, लेकिन ये बेहतर मिसाल नहीं है। कुरान मजीद से या हदीस मुबारक से मिसाल देखें, आखिरहु अफ़ुल्लाह, आखिरहु अफ़ुल्लाह, ये लफ्ज़ अफ़ु जो है, अफ़ु ये लफ्ज़ क्या है? अफ़ु, ये आखिर में हर्फ इल्लत है और उससे पहले फा साकिन है, तो इसको हम क्या कहेंगे? जारी मजरा सही, कायम मकाम सही। ये तारीफ याद कर लें। अब देखिए हालत रफ़ा में है, तो इसके ऊपर पेश है आखिरहु अफ़ुल्लाह, वाव के ऊपर पेश है। खुज़िल अफ़्वा, कुरान मजीद में जो हाफिजात हैं या हाफिज हैं उनको पता होगा, खुज़िल अफ़्वा, खुज़िल अफ़्वा वामुर बिल उर्फ़ वाअरिज़ अनिल जाहिलीन। आप में से अक्सर माशाल्लाह हाफिज होंगे, अभी रमज़ान का महीना था, तरावी वगैरह सुनाई होगी, मंजिल याद होगी, तो ये खुज़िल अफ़्वा। अब ये लफ्ज़ अफ़्वा कायम मकाम सही है, जारी मजरा सही है, वाव जो है इसके ऊपर ये वाव है और उससे पहले क्या है? सुकून है, तो ये कायम मकाम सही है। ये नसब की हालत में, तो इसके ऊपर जबर है, इला अफ़्विल्लाह, इला अफ़्विल्लाह। अब यहाँ पे देखिए इला की वजह से अफ़्वी, ये हालत जरी में है, तो लफ्ज़ वाव के ऊपर क्या है? ज़ेर है। लफ्ज़ वाव के ऊपर क्या है? ज़ेर है। ठीक है, आखिर में जमा मुकस्सर है, जमा मुकस्सर, इसमें भी तीन शरायत लगाएं कि ये जमा मुकस्सर हो, मुनसरिफ हो और सही हो। जमा मुकस्सर हो, मुनसरिफ हो और सही हो, ठीक है। ये जब फुल स्लाइड करते नजर ही नहीं आ रहा, तो जमा मुकसर की मिसाल क्या पढ़ी हमने? रिजाल। जमा मुकसर की मिसाल हमने क्या पढ़ी थी? रिजाल। पुरानी मजीद की मिसाल देखें, अर्रिजालु, अर्रिजालु कव्वामूना आलन निसा, ये जुमला भी बोल लेता हूं, अर्रिजालु कव्वामूना आलन निसा, अगरचे ये जमहूर के खिलाफ जुमला है, लेकिन अर्रिजाल, यहाँ पे अर्रिजाल जमा है, जमा मुकस्सर है, क्योंकि इसका वाहिद जो है वो महफूज नहीं है, अर्रिजाल, तो ये हालत रफ़ में है, अर्रिजालु इसके ऊपर पेश है। बाकी मिसालें नहव की मिसाल, मुनव की मिसालें तो आपके पास मौजूद है, वहां से देख लीजिएगा, जहाँ अनी रिजाल है गालिबन वहां पे, और आई तो रिजाल, رأيتُ الرجال, ये हालत नसब में है, तो इसके ऊपर जबर है, और आगे للرجال نصيب। अब यहाँ पे रिजाल हालत जर में है, इसके ऊपर जेर है, हालत जर में है, तो इस वजह से इसके ऊपर क्या है? जेर है। समझ आ गई आप सबको? इसको आपने ऐसे याद रखना है कि हालत रफ़ा में जम्मा है, हालत नसब में फतहा है, हालत जर में कसरा है, और ये एराब इसमें मुफरत मुनसरिफ सही, इसमें मुफरत कायम मुकाम सही, और जमा मुकसर मुनसरिफ सही का है। आज हमने सिर्फ एक ही एराब पढ़ा, आज हमने क्या किया? सिर्फ एक एराब पढ़ा, दूसरा एराब भी पढ़ लेते हैं, आसान है बिल्कुल। ये क्या है? ये भी आसान है, ये पढ़ लेते हैं। हालत रफ में जम्मा, यानी जम्मा होगा, हालत नसब और जर में कसरा, दोनों में कसरा है, नसब में भी और जर में भी, और ये एराब जो है जमा मुअन्नस सालिम पे आता है, ये एराब जमा मुअन्नस सालिम पर आता है, जैसे कुरान मजीद में है,
इजा जा अकल मुमिनात, इजा जा अकल मुमिनात, अब देख अल मुमिनात ये जमा मुअन्नस सालिम है, मुमिनुन वाहिद है और मुमिनात ये जमा मुअन्नस है इसकी, क्योंकि मुमिन वाहिद का सीगा सालिम है। अब यहाँ पे इजा जा अकल मुमिनातु युबायिअनका, इजा जा अकल मुमिनातु युबायिअनका, ठीक है। अब ये इसके ऊपर पेश है क्योंकि ये हालत रफा है, जा आग के लिए ये फाइल है। अब हालत नस्बी में क्या होगा, हालत नस्बी और हालत जरी में कसरा, इजा नकहतुमुल मुमिनाति, इजा नकहतुम अल मुमिनाति। अब यहाँ पे देखें अल मुमिनात मफ़ऊल बन रहा है नकहतुम के लिए, इजा नकहतुम अल मुमिनात, तो यहाँ पे मफ़ऊल के ऊपर नसब आता है, जबर आता है, लेकिन यहाँ पे अलमुमिनात ही कसरा है, ठीक है। तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि हालत नसब में जब मुअन्नस पे कसरा ही आता है। इसी तरह वकुल लिल मुमिनाती, वकुल लिल मुमिनाती, अब यहाँ पे हालत कसरा में हालत जर में भी कसरा आता है, तो हालत रफा में जम्मा, हालत नस्ब जर में कसरा, ये इराब किस पे आता है, जम मुअन्नस सालिम पे, इजा जा अकल मुमिनातु, इजा नकहतुमुल मुमिनाति और वकुल लिल मुमिनाति, और वकुल लिल मुमिनाति, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह समझ आ गया। बिल्कुल आखिरी सबक, आखिरी इराब जो हम पढ़ेंगे वो गैर मुनसरिफ का है, गैर मुनसरिफ का हालत रफा में जम्मा, ये बिल्कुल ये नंबर दो की तरह है, हालत रफा में जम्मा, हालत नस्ब जर में जबर, हालत नस्ब जर में ऊपर कसरा था, यहाँ पे क्या है जबर है, यहाँ पे हालत नस्ब जर में क्या है जबर है, ये इराब किसका है, गैर मुनसरिफ का है। ये इराब क्या है, गैर मुनसरिफ का, गैर मुनसरिफ के बारे में कल इंशाल्लाह तफसील से पढ़ेंगे। अब मिसाल देखिए अना यूसुफा, अना यूसुफा, लफ्ज़ यूसुफ जो है अना यूसुफा नहीं बल्कि अना यूसुफु, आप भी गलती नहीं बता रहे, अना यूसुफु, लफ्ज़ यूसुफ जो है गैर मुनसरिफ है, ठीक है। गैर मुनसरिफ कैसे है कल पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो हालत रफा में इसके ऊपर पेश है अना यूसुफु, ठीक है। हालत जर, हालत नसब में और हालत जर में जबर होगा, ला तक्तुलु यूसुफा, ला तक्तुलु यूसुफा, ये हालत नसब है तो इसके ऊपर जबर, और हालत जर में दखलु अला यूसुफा, दखलु जब वो यूसुफ अलैहिस्सलाम पे दाखिल हुए वो सब, दखलु अला यूसुफा। अब यहाँ पे कसरा होना चाहिए था अला की वजह से, लेकिन नहीं होगा क्योंकि ये गैर मुनसरिफ है और हालत नस्ब जर में गैर मुनसरिफ पे जबर ही आता है। तो उम्मीद करता हूँ आप सबको समझ आ गई होगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे लिए आसान बनाए और जितनी भी मुश्किलात हैं, रुकावटें हैं, उन सबको दूर फरमाए। तो अब आपने ये करना है कि कुरान मजीद का कोई एक सफ़ा आप मुताला करें, अभी तक जो हमने सबक पढ़ा है उसकी निशानदही करनी है, ये कॉलम्स बना लें, कॉपी में क्या करें, कॉलम्स बना लें। अब मारिफा लिखें, नकरा लिखें, मुजक्कर लिखें, मुअन्नस लिखें, और इसी तरह फिर एक कॉलम में वाहिद लिखें, दूसरे में तस्निया, तीसरे में जमा, और एक कॉलम में फिर मुअरब और मबनी लिखें, मुअरब लिख लें, ठीक है। और फिर जब मुअरब में जो भी आएगा मुफरद मुनसरिफ सही है तो वो लिखें, मुफरद कायम मकाम सही है तो वो लिखें, जमा मुकसर है तो वो लिखें, और
मुअन्नस सालिम है तो वो लिखें, गैर मुनसरिफ है तो वो आपने लिखना है, और जहन में वो तीनों एराब फिर दोहरा लेने हैं। हालत नसब में, हालत रफा में जम्मा, हालत नसब वजर में कसरा, हालत रफा में जम्मा, हालत नसब वजर में जबर, इस तरह ये जहन में दोहरा लेने हैं। इस तरीके से आप लोगों ने ये लिखना है कॉपी में, ठीक है। कहीं से भी आप मुताला कर सकते हैं कुरान मजीद में से, ठीक है। अपनी तिलावत रोजमर्रा जो तिलावत करते हैं वहां से भी आप कर सकते हैं। ये इजरा करें, प्रैक्टिस करें, जरूर करें। ये बाद में इंशाल्लाह मैं भी कराऊंगा, लेकिन उससे पहले आप बस खुद करें, ताकि जब मैं शुरू कराऊं आप लोगों को काफी मुनासिबत हो चुकी होगी, तो फिर बड़ा फायदा होगा आप सबको इंशाल्लाह।